अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स। देखिए आज हम बनाएंगे थोड़ा नाश्ता, ब्रेड सैंडविच जिसके लिए हमने ले लिए 2 प्याज, गाजर, पत्ता गोभी और शिमला मिर्च। और चटनी के लिए हमने लिए हरा धनिया, 8 से 10 हरी मिर्ची, थोड़ा सा लहसुन और फ्रेश पुदीना। देखिए भाजी हमने सब्जी काट कर और इसमें हमने चिकन भी डाली है। चिकन को बॉईल कर और इसे इस तरीके से ग्रेट कर लिए, थोड़ा सा नमक डालकर और सब्जी के साथ में मिक्स कर लिए। अब हम इससे गैस पर लेकर चलते हैं। देखिए हम इसमें डालेंगे तेल, बहुत कम तेल डालेंगे हम, 1 ही चम्मच डाला है। इसमें हम डाल देंगे ये सब्जियां सारी। हम डालेंगे नमक, क्योंकि हमने इसमें चिकन में नमक डाल दिए, इसलिए बहुत थोड़ा नमक डालेंगे। एक चम्मच हम डालेंगे सोया सॉस, 1 से 1.5 डालेंगे क्योंकि सब्जी हमारी थोड़ी ज़्यादा है। सोया सॉस, रेड चिली सॉस, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिए कि आपको और आपके फैमिली मेम्बर्स को कितना तीखा पसंद है उस हिसाब से। और ग्रीन चिली सॉस, इसे हम मिक्स कर लेंगे। देखिए सब्जी में पानी ज़्यादा छोड़ती है, इसलिए हम इसे पानी इसका ड्राई होकर थोड़ा हम इसे भून लेंगे। देखिए ये हमारा तैयार हो चुका है। अब इसमें हम मेयोनीज मिलाएंगे। मेरे बच्चे भाजी नहीं खाते ना, तो मैं बच्चों को भाजी इस तरीके से खिलाती हूँ बना बना। देखिए ब्रेड पे हम मस्का लगाएंगे, बटर, एक ब्रेड पे हम हरी चटनी लगाएंगे। देखिए इसे चारों तरफ हम अच्छे से लगा लेंगे।
मस्का लगाया हुआ ब्रेड इसके ऊपर ऐसे रख देंगे। फिर हम इसको ऐसे त्रिकोण से कट कर लेंगे या ऐसे ही सेक। देखिए ये हमारे सारे सैंडविच बन के तैयार हो गए। अब हम इसे सेकेंगे। थोड़ा तेल डालकर, आप चाहे तो इसमें भी सेक सकते हैं, बटर में, मस्के में, अपने अपने बजट के हिसाब में। लोग इसमें तेल में सेक रहे हैं। देखिए तेल गरम हो चुका है। इसे रख देंगे ऐसे थोड़ा सा ऊपर से ऐसे तेल लगाकर इसे सेकने देंगे। इसे हम 2 मिनट के बाद हल्की करके देखेंगे। मिलते हैं हम इसको सेकने के बाद। देखिए बन के हमारे सैंडविच तैयार हो गए। इस पर हम थोड़ा थोड़ा बटर लगा लेंगे और हरी चटनी लगा लेंगे। कट करके भी दिखाती हूँ आप लोगों को। प्लीज़ प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाना ना भूलें, हौसला अफजाई करें, दुआ में याद रखें। रफत पति को मेरा बड़ा बेटा भी है नहीं, तो उसके लिए मैंने ऐसे ही रख दिए कच्चे। वो आएगा तो